आज हम देखते हैं कौन से देश की बोतल सबसे ज्यादा मजबूत है। सबसे पहले हम इन चीन की बोतल को फेंकते हैं। अरे ये तो पहले ही टूट गया और गेम से बाहर हो गया। अब बारी आती है हमारे देश इंडिया की, और हमारी देश इंडिया की बोतल तो बहुत दूर चला गया, लेकिन आखिरी में टूट गया। कोई बात नहीं दोस्तों, इस गेम का रूल है कौन कितने देर तक टिकती है। कौन देश जीता ही देखने की पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट में आई लव यू इंडिया लिखना। इसके बाद बारी आती है पाकिस्तान और बांग्लादेश की, लेकिन वह भी हार जाती है और इंडिया जीत जाती है।